दोस्तों आज हम लोग बनाएंगे अंडा बिरयानी। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें। पानी, नमक, पानी, पानी, चावल,
के कनिया ठीक हो कहो रंजवा के लिए के आयल हो हल्दी तेल प्याज मिर्चा लहसुन टमाटर मसाला नमक पानी अंडा
बाहर निकाल दे बाहर ऐसे खड़ा है सुपर